चलो बैट ये बैट होता है मैंने चीड़ दूध होते हैं ना उन्हें ऐਵੇਂ करना वेरी गुड शाबाश गुड मॉर्निंग बोलो गुड मॉर्निंग वेरी गुड वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह की कर रहे तुसी मैं ABCD पढ़ लिया वेरी गुड शाबाश बनाओ एबीसीडी लिखो ए ए मींस एप्पल ए बी नाल इधर ए बनाना ए लप ए वेरी गुड अरे तो मेरी हैंड राइटिंग लिखो ए वेरी गुड दोनों ए बड़ी है छोटी है बी वेरी गुड बी रीडी होती है ए बड़ी बी